बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बाइनोमियल थ्योरम इन अलजेब्रा, सम ऑफ टू टर्म्स सच एज ए प्लस बी इज कॉल्ड बाइनोमियल। अलजेब्रा में जब आप दो टर्म्स को ऐड करते हैं उनको हम कहते हैं बाइनोमियल। नाउ द पावर द बाइनोमियल थ्योरम गिव्स द एक्सपेंशन फॉर द पावर्स ऑफ बाइनोमियल ए प्लस बी पावर एन। इन दिस पावर ए प्लस बी पावर एन, A and B are any real numbers and n is positive integer, or you can say that n belongs to set of natural number. तो इसकी examples आप नीचे देख लें। अगर मैं binomial का square ले लूँ, a plus b whole square, तो इसको अगर आपने expand करना है तो a plus b whole square mean a plus b multiplied by a plus b, उनको horizontal या vertical multiplication से you get a square plus 2ab plus b square. Similarly, if you take the power of the binomial is 3 a plus b cube, so that a plus b whole cube is equal to a cube plus 3 a square b plus 3 a b square plus b cube. Now you see that when the power of so the power of the terms in the expansion are also increasing. In the first example, if the power equal to 2, so then the terms are 3 in the given expansion. If power become 3, then the terms are 4 in the expansion. So in the same fashion, if the power is a very large positive integer or a very large natural number, so in that case, how you can expand that power? So for that, we use binomial theorem. आप यहाँ देख सकते हैं कि a प्लस बी पावर n, अगर इस n की जगह पे 1000 आ जाए और यू कैन से 10,000 आ जाए, तो फिर इस बाइनामिल के पावर को आप कैसे एक्सपेंड करेंगे? क्योंकि आप सबको पता है, यू नो फ्रॉम द प्रीवियस क्लासेस दैट a पावर n एक्सपोनेंशियल फॉर्म इज इक्वल टू द प्रोडक्ट ऑफ n फैक्टर्स एंड ईच फैक्टर मस्ट बी a. सो इन दिस a प्लस बी होल पावर इन दिस कैन बी रिटन एज in the product of n factors and each factor will be a plus b. लेकिन ये आप तमाम multiply नहीं कर सकते, ये बड़ा lengthy procedure होगा. तो इससे बचने के लिए हम यहाँ पे a plus b whole power n जो है binomial theorem की मदद से इसको expand करते हैं. तो binomial theorem की तरफ आने से पहले previous lecture में we study the combination. This combination, factorial notation and principle of mathematical induction will be used for the proof of binomial. In combination, you know that there is no importance of order. If there are n elements and you can take at a time, or elements are maybe less than or equal to n, so then the number of the possible arrangements will be calculated from this formula n factorial divided by r factorial n to n minus r factorial. Now there is no importance of the order, so you know that in case of the sets there is no importance in the order of the set. If you can take a set 1 2 3, or if you can write that set in 2 1 3, so both will be the same. There is no importance of the order in a set, so that's why you the possible subsets which contain all distinct elements out of the उन तमाम सबसेट्स की तादाद फाइंड करने के लिए वी यूज दिस रिलेशन. यू ऑलरेडी नो एनसीआर को हम एन आर कॉम्बिनेशन से भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं, और इसके साथ साथ ये याद रख ले कि एन जीरो और एन एन होगा बराबर होगा, और इस फॉर्मूला हमने लिखा है कि एन सी आर प्लस एन सी आर माइनस वन देट विल बी ऑलवेज इक्वल टू एन प्लस आर सी sorry n plus 1 c n factors from n down through 1. So you see that n factorial is equal to n into n minus 1, n minus 2 and so on up to 1, and these all factors must be in the product. So for example, if you take 4 factorial, so 4 factorial will be equal to 4 multiplied by 3 multiplied by 2 multiplied by 1. Okay, so these two
concepts will be used in the proof of the binomial theorem, and we will use the principle of mathematical induction to prove the binomial theorem. So you know from the previous video lecture that the result will be true for all values of integers or positive integer if it is true for n equal to 1, and if it is true for n equal to k plus 1, assuming that the result is true for n equal to k. Principle of mathematical binomial theorem में आप देख सकते हैं कि binomial theorem में हम a plus b whole power n में a भी real number होंगे, n आपके पास positive integer होगा. तो ये जो आपके पास binomial है power n का, ये हमारे पास expand form में इसी तरह होगा. n 0 factorial a power n b power 0 plus n 1 combination a power n minus 1 b power 1 plus n 2 combination a power n minus 2 b power 2 plus and so on n r combination a power n minus r b r plus and so on up to n n combination a power 0 b power n. This expand form in the compact notation can be written as summation i runs from 0 to n n I combination a power n minus I b I. If you apply this summation on this expression, so you get this expand form. You see that the summation runs from 0 to n. So pehle aapke paas n I ki jagah pe 0 hoga to pehla term aapko milega, fir beech mein plus hoga because there is summation, fir I ki jagah pe 1 fir 2 fir 3 aur aakhir mein aapke paas n hoga. So this is the statement of binomial theorem. Ye aapke paas binomial jo theorem hai iski statement hai, isko humne prove karna hai. So you see that this statement involves n and n is a positive integer. तो ये बड़ा मुश्किल काम है कि n की जगह पे मैं 1 put करूँ, left right को check करूँ, फिर n की जगह पे वो 2 put कर लूँ, left और right side check करूँ, फिर n equal to 3 put करूँ, left और right check करूँ. तो it is not possible because you know that the number of the integers are positive integers are infinite. तो ये तो infinite cases हैं. तो उस केस में इसकी verification by putting 1 by 1 natural number, you cannot verify this binomial theorem. तो इसकी proof के लिए हमने use करना है principle of mathematical induction. And according to principle of mathematical induction, if this result is true for n equal to 1 and for k plus 1, by assuming the result is n equal to k, then we can say that the result will be true for all values of number. So that will be the proof of binomial theorem. By आसान अल्फाज में binomial theorem में हम क्या करते हैं, अगर आपके पास binomial का मैथमेटिकल ऑफ इंडक्शन जो है, प्रिंसिपल ऑफ मैथमेटिकल इंडक्शन, दिस टेक्निक विल प्रोवाइड द वैलिडिटी ऑफ द बाइनोमियल थ्योरम. मींस फॉर ऑल नेचुरल नंबर्स यू कैन चेक दैट द रिजल्ट विल बी ट्रू और नॉट. रिजल्ट मीन दिस बाइनोमियल थ्योरम, दिस इज द बाइनोमियल थ्योरम. इसको इस एक्सपेंड फॉर्म में भी आप लिख सकते हैं, इस फॉर्म में भी इसको आप लिख सकते हैं. नाउ स्टेप नंबर 1 इन द प्रिंसिपल ऑफ मैथमेटिकल इंडक्शन, result की left hand आपको ये आपके पास क्या आता है n n combination को
1 combination is also equal to 1. You can prove it by the result that n r is equal to n factorial. Left hand side is equal to right hand side. So thus we can say that the result is true for n equal to 1. Say that phi d by वी नीड टू सपोज दैट द रिजल्ट विल बी ट्रू फॉर इन इक्वल टू के. सो यहाँ पे मैंने क्या किया, इन इक्वल टू के लिए रिजल्ट को सही कंसिडर किया. यू सी दैट आई जस्ट रिप्लेस एन बाय के, तो दैट गिवन बायनामियल थ्योरम आर गिवन बायनामियल फॉर्मूला विल बिकम, जहां पे आपको एन दिखाई दे रहा है फॉर्मूले के अंदर बायनामियल थ्योरम के रिजल्ट के अंदर, वहां पे आप इस एन को के से रिप्लेस कर ले. सो आपके पास ये रिजल्ट आ जाएगा जो इक्वेशन नंबर 2 में आप देख सकते हैं. इक्वेशन नंबर 2 में आप सब देख सकते हैं कि आई जस्ट रिप्लेस एन बाय के, और ये लेफ्ट और राइट हैंड साइड हमारे पास इक्वल होंगे क्योंकि ये स्टेप नंबर 2 है मैथमेटिकल इंडक्शन का. एंड डेट स्टेप नंबर 2 आर इक्वेशन नंबर 2 विल बी यूज्ड टू प्रूव द रिजल्ट फॉर एन इक्वल टू के प्लस 1. इस सपोजिशन को मैं यूज करूंगा फॉर एन इक्वल टू के प्लस 1 के लिए जब मैंने रिजल्ट को सही साबित करना है, बिकॉज आई एम यूजिंग प्रिंसिपल ऑफ मैथमेटिकल इंडक्शन. सो द थर्ड स्टेप इज यू नीड टू प्रूव द रिजल्ट इज ट्रू फॉर एन इक्वल टू के प्लस 1. सो इफ आई रिप्लेस एन बाय के प्लस 1, सो द गिवन बायनामियल फॉर्मूला द गिवन बायनामियल एक्सपेंशन विल बिकम ए प्लस बी पावर के प्लस 1. जहां पे आपके पास n है उसको k प्लस 1 से रिप्लेस कर लें. सो दिस इज द रिक्वायर्ड प्रूफ. यहां जो आप देख सकते हैं दैट इज द रिक्वायर्ड प्रूफ, दैट इज और रिक्वायर्ड प्रूफ. इस रिक्वायर्ड प्रूफ में इसको जब हमने प्रूफ करना है तो इसके लिए हम क्या यूज करेंगे, इसके लिए हमने प्रीवियस रिजल्ट को जो आपके पास स्टेप नंबर 2 में सपोजिशन है उस सपोजिशन को मैंने यहां पे इसको यूज करना है. तो आप अपनी सपोजिशन में यहां देख लें, आपकी सपोजिशन का लेफ्ट हैंड साइड a प्लस बी पावर k है और आपकी रिक्वायर्ड का जो है लेफ्ट हैंड साइड a प्लस बी पावर, ये आप देख ले यहां पे ये आपके पास है a प्लस बी पावर k प्लस 1 है. तो आप इक्वेशन 2 जो आपकी सपोजिशन है उनको दोनों अतराफ से a प्लस बी पावर 1 के साथ मल्टीप्लाई कर ले तो आपका लेफ्ट हैंड साइड रिक्वायर्ड का आपकी सपोजिशन को a प्लस बी मल्टीप्लाई करने से मिल जाएगा. a प्लस बी मल्टीप्लाइड बाय a प्लस बी पावर के, आई मल्टीप्लाई a प्लस बी ऑन बोथ साइड ऑफ द इक्वेशन नंबर 2. तो यहां आप देख लें और ये a आपका जो है ये हमारे पास मल्टीप्लाई हो जाएगा इस सारे इक्वेशन के साथ और फिर ये सारा इक्वेशन जो है ये आपके पास मल्टीप्लाई हो जाएगा b के साथ. तो यू क्लियरली सी दैट You get the left hand side of your required, और अब ये जो आपका right hand side है इसको हासिल करने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे ये result use करेंगे. ये देख ले ये जो आपका यहाँ पे लिखा हुआ है ये result के n c r mean n r combination plus n c r minus 1 mean n r minus 1 की जो combination है that is equal to n plus 1 सी आर, आर यू कैन राइट एन प्लस वन और कंबिनेशन. तो इस रिजल्ट को मैंने अब यहां पे यूज करना है. तो यहां आप देख ले ओके, यहां पे ये तो जस्ट ए के साथ सारा इक्वेशन मल्टीप्लाई किया फिर बी के साथ, तो ये आपके पास मिल जाएगा. यहां पे पहले टर्म को आप एज इट इज लिख ले, के जीरो कंबिनेशन ए पावर के प्लस 1 बी पावर 1 आपके पास 1 होता है, बी पावर 0 1 होता है, तो इसको मैंने 1 मल्टीप्लाइड बाय एनीथिंग यू विल गेट दैट बिकॉज 1 इज द मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी. फिर यहां देख ले के 1 कंबिनेशन और के 0 की कंबिनेशन में अगर आप देख ले तो ये आपके पास है ए पावर के बी पावर 1. सो यहां इस रिजल्ट में और इस रिजल्ट के अंदर आपके पास a पावर k b पावर 1 के जो कोएफिशिएंट्स हैं उनको आप ऐड कर लें. सिमिलरली a पावर k माइनस 1 b स्क्वायर और a पावर k माइनस 1 b स्क्वायर के जो कोएफिशिएंट्स हैं इनको आप ऐड कर लें. ये जो कॉम्बिनेशंस के अंदर गिवन है दीज आर द कोएफिशिएंट्स.
तो यहाँ पे हमने a पावर k b पावर 1 एक दफा ले लिया, ये यहाँ पे और यहाँ पे, ये दोनों में कॉमन है, ये कॉम्बिनेशंस आपके पास एड हो जाएंगी। सिमिलरली यहाँ पे आपके पास a पावर k माइनस 1 b पावर b स्क्वायर, ये कॉमन, और k2 कॉम्बिनेशन और k1 की कॉम्बिनेशन आप ले लोगे, इनको आपने एड करना है। सिमिलरली आप इसी तरह प्रोसीड करोगे तो आपके पास सेकंड लास्ट टर्म ओके, सो यहां आप देख ले तो ये आपको यहां मिल जाएगा। ओके नाउ यहां ये रिजल्ट मैंने यूज किया हुआ है, तो K1 कॉम्बिनेशन प्लस K0 कॉम्बिनेशन K+1 1 कॉम्बिनेशन के बराबर होगा अकॉर्डिंग टू दिस रिजल्ट। और आपके पास ये जो है K2 K1 कॉम्बिनेशन आपके पास K+1 2 कॉम्बिनेशन के बराबर होगा। इसी तरह आपका जो ये K0 कॉम्बिनेशन है इसको आप लिखोगे K+1 0 कॉम्बिनेशन, क्योंकि K0 कॉम्बिनेशन से भी 1 आता है और K+1 0 कॉम्बिनेशन से भी हमारे पास 1 आता है। लेकिन ये अपनी रिक्वायर्ड रिजल्ट को लाने के लिए मैं K0 कॉम्बिनेशन को K+1 0 कॉम्बिनेशन से रिप्लेस कर रहा हूँ। सिमिलरली K कॉम्बिनेशन को मैं K+1 कॉम्बिनेशन से रिप्लेस कर दूंगा, क्योंकि ये K कॉम्बिनेशन K+1 कॉम्बिनेशन के बराबर होगा और दोनों से आपको 1 मिलेगा। सो यू क्लियरली सी दैट द बाइनोमियल फार्मूला इज ट्रू फॉर n इक्वल टू K+1। लेकिन ये क्यों सही है, इसके लिए हमने सपोज किया था कि दिस मस्ट बी ट्रू ओनली इफ द बाइनोमियल रिजल्ट इज ट्रू फॉर n इक्वल टू K। तो all the conditions are principle of mathematical induction is true, so then we can say according to the principle of mathematical induction that the result will be true for all values of positive integer, so that's why the result is true for all values of n। और यहां से आप कह सकते हैं कि principle of mathematical induction हमारे पास guarantee करता है कि ये आपके पास a प्लस बी होल पावर n आपके पास बराबर होगा n जीरो कॉम्बिनेशन a पावर n b पावर जीरो, फिर n वन कॉम्बिनेशन b a पावर n माइनस 1 b पावर 1 एंड सो ऑन अप टू n n कॉम्बिनेशन a पावर 0 b पावर n। तो ये आपके पास बाइनोमियल थ्योरम का प्रूफ था, मैथमेटिकल प्रिंसिपल ऑफ मैथमेटिकल इंडक्शन से हमने इनको प्रूव करवाया। अब हमने इनकी प्रॉपर्टीज पढ़नी है और प्रॉपर्टीज पढ़ के वो प्रॉपर्टीज हमने यूज करनी है टू सॉल्व द क्वेश्चंस ऑफ एक्सरसाइज 7.2। तो ये आगे आनवर्ड देख लें, प्रॉपर्टीज से जाने से पहले थोड़ा सा यहां देख लें, ये भी आपके पास बाइनोमियल है a प्लस बी होल स्क्वायर। सो अगर a प्लस बी होल स्क्वायर पे आप a प्लस बी पावर n जो बाइनोमियल फार्मूला है n जीरो कॉम्बिनेशन a पावर n b पावर 0 एंड सो ऑन अप टू n n कॉम्बिनेशन a पावर 0 b पावर n अप्लाई करके, तो ये सेम रिजल्ट आएगा। अगर आपके पास यहाँ n 2 के बराबर है, पावर आपका 2 है, तो नंबर ऑफ द टर्म्स आर 3। एक्सपेंशन में कितने टर्म्स है? 3 टर्म्स है। अगर पावर आपके पास 3 है तो एक्सपेंशन में कितने टर्म्स है? 4 टर्म्स है। और नीचे आप देख भी सकते हैं कि यहाँ पे आप बाइनोमियल जो थ्योरम है अगर उसको आप अप्लाई कर ले तो ये पावर 3 है, तो वहां हमने अगर a प्लस बी पावर n तो n जीरो कॉम्बिनेशन से स्टार्ट लिया था ना, तो यहां से 3 जीरो से स्टार्ट होगा, फिर a पावर n तो a पावर 3 b पावर 0, और आगे वाले टर्म्स में a का पावर 1 पे डिक्रीज होगा और b का पावर 1 इंक्रीज होगा, और आपने जाना है b पावर 3 तक, क्योंकि वहां पे आप लोगों ने देखा था कि हम गए थे b पावर n तक, तो यहां आपने जाना है b पावर 3 तक। तो ये आपके पास बाइनोमियल एक्सपेंशन से भी आप a प्लस बी होल क्यूब को ओपन कर सकते हैं। तो यहाँ 3 0 कॉम्बिनेशन से 1 आएगा, b पावर 0 से 1 आएगा तो a क्यूब रह जाएगा, 3 1 कॉम्बिनेशन आप ओपन कर ले तो ये होगा 3 फैक्टोरियल डिवाइड बाय 1 फैक्टोरियल n टू 3 माइनस 1 फैक्टोरियल, बिकॉज़ वी नो दैट n r कॉम्बिनेशन इज इक्वल टू n फैक्टोरियल डिवाइड बाय r फैक्टोरियल n टू n माइनस r फैक्टोरियल। इसी तरह आपके पास जो ये 3 2 कॉम्बिनेशन इसको ओपन कर ले और 3 3 कॉम्बिनेशन 1 के बराबर होगा, तो इसके मुताबिक ये चीज इसके बराबर है। तो यू सी दैट अगर आपके पास n 3 है तो नंबर ऑफ टर्म्स आपके पास 4 है, सिर्फ यही समझाना था। तो अगर n आपके पास कोई भी पॉजिटिव इंटीजर हो
तो उस एक्सपेंशन में जो नंबर ऑफ टर्म्स होंगे वो एन प्लस वन होंगे. दिस इज द फर्स्ट प्रॉपर्टी. तो अब आप जाते हैं हम प्रॉपर्टीज की तरफ. तो नाउ द नेक्स्ट इज ये देख लें प्रॉपर्टीज ऑफ बाइनोमियल एक्सपेंशन. तो बाइनोमियल एक्सपेंशन में जो प्रॉपर्टीज हैं the number of the terms in the expansion a plus b power n are n plus 1. जिस तरह आपने देखा कि a plus b whole square में terms आपके पास 3 थे तो n 2 था तो number of terms आपके पास 2 plus 1 3 थे. a plus b whole cube में terms आपके पास 4 थे तो n 3 number of terms 4. तो you can say that the number of terms must be n plus 1 when the power is n. तो ये आपके पास first property है. The number of the terms are one more than the exponent. जो exponent होगा तो number of term उस exponent के साथ जब 1 8 करोगे तो उतने terms आपको मिलेंगे. तो यहाँ देख सकते हैं कि इस expansion में 3 terms होंगे, इस expansion में 4 terms होंगे. तो अगर आपके पास a plus b whole power 8 है तो अगर इसको binomial formula से आप open करते हो तो number of terms यहाँ पे आपके पास 9 मिलेंगे. क्योंकि यहाँ पे आपने देख लिया है कि the number of the terms is equal to the number of is one more than the exponent. तो इस 8 के साथ 1 8 कर ले तो you will get 9. Second आप अपनी binomial theorem को थोड़ा सा देख लें, वहां से आपको clear cut पता चल जाएगा. यहाँ पे binomial theorem देख लें. ओके ये देख ले binomial theorem. binomial theorem में आपके पास ये आप देख ले ये binomial theorem है. पहले टर्म में a का पावर n है, दूसरे टर्म में a का पावर n माइनस 1 है और b का पावर 1 है. पहले टर्म में b का पावर 0 है, तीसरे टर्म में a का पावर n माइनस 2 है, b का पावर 2 है. तो आप देख सकते हैं कि हर एक टर्म में a का पावर 1 डिक्रीज होता है और b का पावर 1 इंक्रीज होता है, लेकिन दोनों के पावर का सम हर एक टर्म में n के बराबर होगा. सो दिस इज प्रॉपर्टी नंबर 2. यहां से n रिटर्न मैंने ये लिखा है. प्रॉपर्टी नंबर 2 को आप देख लें. ओके you see this is property number 2. In the expansion a plus b power n, in each term the exponent of a is decreases progressively by 1 and the exponent of b increases progressively by 1. आपके पास हर एक टर्म में a का पावर जो है वो 1 डिक्रीज होता है, b का पावर 1 इंक्रीज होता है, लेकिन हर एक टर्म में a b के पावर का जो सम होगा वो n के बराबर होगा. बट the sum of the exponent of a and b in each term is always equal to 1. यहां तुम देख भी सकते हो कि a का पावर डिक्रीज होता है और b का पावर हमारे पास इंक्रीज होता है 1 हर एक टर्म में. लेकिन हर एक टर्म में आपके पास a b के पावर जो है उनका सम हमेशा n के बराबर होगा. सो दैट इज प्रॉपर्टी नंबर 2. प्रॉपर्टी नंबर 3 पे जाने से पहले अगर ये आपका एक्सपेंशन है a plus b power n तो इसमें nth टर्म सॉरी दैट विल बी r plus 1 टर्म. और ये आपके पास कौन सा टर्म होगा? ये आपके पास n से r टर्म होगा. तो इन दोनों टर्म्स में देख लें, ये दोनों टर्म्स आपके पास बिगिनिंग और एंड से इक्विडिस्टेंस होंगे. तो इसका अब क्या मतलब है कि बिगिनिंग और एंड से इक्विडिस्टेंस कैसे होंगे? तो हम एक स्पेसिफिक एग्जांपल लेते हैं. यहाँ पे तो ये टर्म्स मैंने a प्लस बी पावर n में लिए हैं ना, तो अब a प्लस बी पावर 4 ले लें. अगर a प्लस बी पावर 4 को आप एक्सपेंड कर ले अकॉर्डिंग टू बाइनोमियल थ्योरम तो ये आपके पास क्या आएगा? इससे आपके पास आएगा a पावर 4 प्लस 4 टाइम्स a क्यूब b प्लस 6 टाइम a स्क्वायर b स्क्वायर प्लस 4 टाइम्स a b क्यूब प्लस b पावर 4. तो यहां पे आप 4 टाइम्स a क्यूब b को देख लें, इस टर्म को आप देख लें. तो इस टर्म से आगे 3 टर्म्स हैं और इसके पीछे एक टर्म है. तो आप मैंने यहां पे लिखा है कि दिस टर्म इज प्रीसीडेड बाय 1 टर्म, इसके पीछे एक टर्म है एंड फॉलोड बाय 3 टर्म्स और इनके आगे 3 टर्म्स हैं. लेकिन इसके बजाय अगर मैं ये टर्म ले लूं तो इसके पीछे 3 टर्म्स होंगे और इसके आगे आपके पास एक टर्म होगा. सो दिस टर्म 4a b क्यूब इज प्रीसीडेड बाय 3 टर्म्स एंड फॉलोड बाय 1 टर्म. सो ये दोनों टर्म्स आपके पास इक्विडिस्टेंस से
बिगेनिंग से और एंड से, ये इसका मतलब है. अगर आप दूसरा एग्जाम्पल यहां पे कंसिडर कर ले, सो द सेकेंड एग्जाम्पल इज, दूसरे एग्जाम्पल को देख ले यहां पे, दूसरा एग्जाम्पल मैंने कंसिडर किया हुआ है. एक और बात, दूसरे एग्जाम्पल पे जाने से पहले, ये जो इक्विडिस्टेंस टर्म्स होंगे, इक्विडिस्टेंस टर्म्स के जो कोएफिशिएंट्स होंगे वो हमेशा आपके पास इक्वल होंगे. आप देख सकते हैं कि ये दूसरा टर्म और आपके पास सेकंड लास्ट टर्म जो है ये इक्विडिस्टेंस है, क्योंकि सेकंड टर्म्स के पीछे एक टर्म है और ये उसके आगे तीन, और सेकंड लास्ट टर्म्स के पीछे तीन और उसके आगे एक. तो इनकी कोएफिशिएंट्स को आप देख सकते हैं कि दोनों की कोएफिशिएंट्स आपके पास सेम है. कोएफिशिएंट मीन अ कांस्टेंट व्हिच इज मल्टीप्लाइड फ्रॉम द लेफ्ट टू द वेरिएबल्स. सो ये फोर और फोर कोएफिशिएंट्स आपके पास सेम है. इसके ऑनवर्ड ये मैंने नोट में लिखा है कि द कोएफिशिएंट्स द टर्म्स व्हिच आर इक्विडिस्टेंस फ्रॉम द बिगिनिंग एंड एंड इज द सेम कोएफिशिएंट. तो उनके कोएफिशिएंट आपके पास सेम होंगे. ऑनवर्ड जाने से पहले मैंने एक दूसरी एग्जाम्पल कंसिडर यहाँ की है, उस एग्जाम्पल को आप देख लें. उस एग्जाम्पल में मैंने a प्लस बी पावर 5 लिया हुआ है. तो इसमें से ये वाला टर्म 5 टाइम्स a पावर 4 b और 5 टाइम्स a मल्टीप्लाइड बाय b पावर 4, दीज आर दी इक्विडिस्टेंस टर्म्स फ्रॉम द बिगिनिंग एंड एंड, और इनकी कोएफिशिएंट्स आपके पास सेम है. बिकॉज दिस टर्म इज प्रीसीडेड बाय 1 एंड फॉलोड बाय 4 टर्म्स, एंड दिस टर्म इज प्रीसीडेड बाय 4 टर्म्स एंड फॉलोड बाय 1 टर्म. तो सिमिलरली यू कैन ऑल्सो सी this 10 multiplied by a cube b square and 10 multiplied by a square b cube are equidistant from the beginning and end, because this term is followed by two terms and preceded by two terms and followed by three terms, and this term is preceded by three terms and followed by two terms, aur inke coefficients bhi aap dekh sakte hain ki same hai. To isi tarah agar aap is power ko generalize kar le, mean 4 और 5 की जगह पे आपके पास n हो, तो इनमें से आपका ये वाला टर्म n r combination a power n minus r b r and so on, ये वाला टर्म a sorry n n minus r a power r b n minus r, ये equidistant टर्म होंगे, क्योंकि इस टर्म से पहले r टर्म्स हैं और इस टर्म के बाद n minus r टर्म्स होंगे, और इस टर्म्स से पहले n minus r terms है और इसके बाद r terms होंगे. तो यहाँ आप clear cut देख सकते हैं कि this term is preceded by r terms and followed by n minus r terms, and this term is preceded by n minus r terms and followed by r terms. So that's why this is the equidistance from the beginning and end. अगर ये दोनों end और beginning से equidistant से, तो इनके ये जो coefficient है n r combination और n minus r combination, ये दोनों आपके पास equal आने चाहिए. So इन दोनों को equal show करने के लिए यहाँ पे हम use करेंगे वही result that n r combination is equal to n factorial divided by r factorial into n minus r factorial. तो उनके मुताबिक ये दोनों आपके पास equal होंगे. तो यहाँ आप देख सकते हैं कि ये result मैंने use किया हुआ है इन दोनों coefficients को देख ले, because these are the equidistant terms by from the beginning and end, और equidistant terms के जो coefficients होंगे वो हमेशा equal होंगे. तो यहाँ आप देख सकते हैं कि ये बिल्कुल आपके पास equal हैं. हम अगर ये result use करें, n factorial divided by r factorial into n minus r factorial, तो ये आपके पास equal होंगे. ये आप लोगों ने याद रखना है. इसके बाद और एक property है कि अगर आपके पास ये n even हो तो middle term एक होगा. आप देख सकते हैं कि 2 तो मिडिल टर्म आपका 1 है, अगर आपका 4 है तो मिडिल टर्म आपके पास 1 होगा. तो इन जनरल अगर 2 4 की जगह पे आप n कर लें, तो nth टर्म पर आपके पास n plus 2 divided by 2th टर्म आपके पास nth टर्म होगा. यहां देख लें, इस 2 n को 2 से रिप्लेस कर ले, सो 2 plus 2 4 divided by 2, तो 4 divided by 2 से आपको क्या मिलेगा, 2 मिलेगा. तो जब n इवन होगा तो यहां पे आपके पास और 2 के बराबर होगा तो मिडिल टर्म 1 होगा और वो दूसरा टर्म होगा. तो ये इन जनरल आपने nth term को यहां से calculate करना, n plus 2 divided by 2th term, ये एक ही होगा, but n जब आपके पास क्या हो, even हो. अगर n आपके पास odd हो, तो इस case में middle terms आपके पास दो होंगे, और इस cube में आप देख सकते हैं कि ये 3a square b और 3ab square आपके पास कौन से terms हैं, ये middle terms हैं. अब इसके साथ in general अगर इस 3 को आप n कर ले, तो n plus 1 divided by 2th term और n plus 3 divided by 2 टर्म, ये दोनों आपके पास कौन से टर्म्स होंगे, ये मिडिल टर्म्स होंगे जब n आपके पास आड हो. तो ये बातें आपने याद रखनी है, ये हम आगे एक्सरसाइज के अंदर इनको यूज करेंगे.
तो इवन के केस में मिडिल टर्म एक होता है और ऑड के केस में nth टर्म आपके पास दो होते हैं। इवन के केस में nth टर्म n प्लस टू डिवाइड बाई टू टर्म होता है, ऑड के केस में जो दो nth मिडिल टर्म होंगे वो n प्लस वन डिवाइड बाई टू टर्म और n प्लस थ्री डिवाइड बाई टू टर्म होता है। तो यहां से हम इनको कैलकुलेट करेंगे। ओके नाउ अब जाते हैं, ये एक प्रॉपर्टी है, ये देख लें, अगर n को b को आप माइनस बी से रिप्लेस कर लें तो ये यहां पे कोई मुश्किल नहीं होगी, जस्ट आपके पास जहां पे b का पावर आठ होगा तो वो टर्म माइनस हो जाएगा। तो यहां पे b का पावर आठ है तो ये माइनस, यहां पे b का पावर इवन है तो ये प्लस ही रहेगा। ऑनवर्ड इन दिस एक्सप्रेशन यू सी दैट द टर्म्स आर अल्टरनेटिवली पॉजिटिव एंड नेगेटिव, क्योंकि b का पावर वन से इंक्रीज होता है तो एक में इवन आएगा दूसरे में आठ आएगा। नाउ प्रॉपर्टी नंबर सेवन, प्रॉपर्टी नंबर सेवन में आप देख सकते हैं कि ए प्लस बी पावर एन का जो एक्सपेंड फॉर्म में हमारे पास आर प्लस वन टर्म होगा वो हमारे पास जनरल टर्म होता है, एन आर ए पावर एन माइनस आर बी आर। अगर इस एन को वन से रिप्लेस कर ले तो आपको पहला टर्म टू से रिप्लेस कर ले, दूसरा टर्म थ्री से रिप्लेस कर ले तो सॉरी आर को जीरो से रिप्लेस कर ले तो पहला टर्म, आर को टू से रिप्लेस करने से आपको तीसरा टर्म मिलेगा, आर को टेन रिप्लेस करने से आपको ग्यारहवा टर्म मिलेगा। तो ये आपका जो टर्म है ये टी आर प्लस वन ये जनरल टर्म होगा, तो ये जनरल टर्म हम आगे यूज करेंगे। और यहां से हमने जो डिस्कशन की एक पॉइंट याद रख ले कि बायनामियल एक्सपेंशन में कोई मुश्किल काम नहीं है, लेकिन जस्ट आपने बायनामियल फार्मूला याद रखना है और फिर आगे आपने क्या करना है, यू जस्ट नीड टू फाइंड आउट द कॉम्बिनेशन व्हिच आर द कोएफिशिएंट्स ऑफ दैट बायनामियल्स। तो बायनामियल्स में ये जो कोएफिशिएंट्स होंगे ये कॉम्बिनेशंस में होते हैं और इनको कॉम्बिनेशन का फार्मूला यूज करके आपने फाइंड आउट करना है। आगे एग्जांपल्स हैं, तो एग्जांपल्स भी सारे यहाँ पे सार्ड आप देख सकते हैं और फिर आपके पास एक्सरसाइज के क्वेश्चंस हैं, तो ये सारे काइंडली आप लोग कर लें और इनको पेजेस पे लिख के आप सबमिट कर लें। सारे रिटन में आपको भेज चुका हूं मैं, तो एक्सरसाइज के क्वेश्चंस काइंडली आप लोग खुद देख लें। थैंक यू। पीयूष।